आज मेरे लैपटॉप ने अचानक ही काम करने से इनकार कर दिया। पावर लाइट तो जल रही थी, पंखा भी घूं घूं कर रहा था, लेकिन स्क्रीन बिल्कुल ब्लैक, जैसे कह रहा हो मुझे मत घूरो, मैं कुछ नहीं दिखाने वाला। थोड़ी देर खुद ही डॉक्टर बनने की कोशिश की, लेकिन लैपटॉप ने साफ मना कर दिया, तेरे बस का नहीं है भैया। इसे लेकर पहुंच गया सूरज कंप्यूटर के पास, जहां एक्सपर्ट टेक्नीशियन ने लैपटॉप को ऐसे देखा जैसे डॉक्टर स्टेथोस्कोप लगाकर मरीज की नब्ज पकड़ता है। उन्होंने कहा, चिंता मत करो, इसका रैम टेढ़ा बैठा है, बस इसे सीधा कर देते हैं। हंसते हुए रैम को निकाला, उस पर जमी धूल को हटाया। कसम से वो धूल भी ऐसे चिपकी थी जैसे पुरानी यादें। फिर रैम को फिर से लगाया। जैसे ही लैपटॉप ऑन किया गया, धन तेनान डिस्प्ले वापस आ गया और लैपटॉप एकदम नई जान लेकर दौड़ पड़ा। मैं भी ऐसे खुश हो गया जैसे मेरा पुराना दोस्त वापस मिल गया हो। तो दोस्तों, अगर आपका लैपटॉप भी शांत साधु बना बैठा है तो घबराने की जरूरत नहीं, सीधे सूरज कंप्यूटर्स चले जाओ, जहां रैम को भी वीआईपी ट्रीटमेंट मिलता है और लैपटॉप फिर से मस्त चालू हो जाता है।